गर्दन घुमा, खुद मत घूम, खुद मत घूम। हाँ इधर घुमा, ऊपर देख, नीचे देख, टच कर। अच्छा अब हाथ बिल्कुल सीधे करके नहीं उठाना, हाथ सीधे कर, पूरे पूरे हाथ उठा, उठा हाथ। बस, हाथ उठा, पूरे उठा, और जोर से, कानों के पास लिया। हाँ उठ गए। अब घुमा के देख चारों तरफ, घूम रहे। चलो अब दर्द तो नहीं है इसमें, नहीं है। चलो अब सीधी बैठ, अब गर्दन घुमा, पूरी गर्दन घुमा। कितनी घूमी? अरे खुद को नहीं घूमना है। हाँ हाँ, और वो उधर वाल घुमा, उधर घुमा, इधर घुमा, इधर साइड में पूरी घुमा। पूरी घूम गई ना। अब ऊपर छत पे देख, पहले कहाँ तक दिख रहा है, अब कहाँ दिख रहा है तेरे को। और अब नीचे गर्दन टच कर। अब कहीं कोई दर्द हो, कोई तकलीफ हो तो बता। बिल्कुल नहीं है, ठीक हो गई।